आओ बच्चों, आज हम फलों के नाम और उनकी विशेषताएं पढ़ेंगे। पहला फल है अनार। अनार को इंग्लिश में बोलते हैं पोमोग्रेनेट। इसकी विशेषता है यह हमें हमारी खून बढ़ाने में मदद करता है और हृदय स्वास्थ्य के लिए लाभकारी है। दूसरा है संतरा, जिसे ऑरेंज भी बोलते हैं इंग्लिश में, और यह गोल और नारंगी रंग का होता है। इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। आम को इंग्लिश में बोलते हैं मैंगो। इसे फलों का राजा कहा जाता है। यह ग्रीष्म ऋतु में होता है। केला, इसे इंग्लिश में बनाना बोलते हैं। यह पीला और मुलायम फल है। यह हमारे पाचन तंत्र को बेहतर बनाता है। सेब, जिसे इंग्लिश में एप्पल बोलते हैं, यह लाल और हरे रंग का होता है। इसमें फाइबर और विटामिन सी भरपूर होता है। अंगूर, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं ग्रेप्स, यह हरे, काले और बैंगनी रंग के छोटे छोटे फल होते हैं और यह ऊर्जा देने वाला फल है। पपीता, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं पपाया, यह पाचन तंत्र के लिए बहुत अच्छा होता है। विटामिन ए, सी और फाइबर से भरपूर होता है। तरबूज, वाटरमेलन, इंग्लिश में बोलते हैं वाटरमेलन, यह गर्मियों का रसीला फल है। इसमें 90% से अधिक पानी होता है, जिससे शरीर हाइड्रेट रहता है। खरबूजा, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं मस्कमेलन, यह मीठा, रसीला और ठंडा फल होता है। पाचन में बेहतर बनाता है, हमारे पाचन को बहुत अच्छा बनाता है। लीची, ये छोटी गुलाबी रंग की एक रसदार फल है जो गर्मियों में पाई जाती है और इसमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। नाशपाती, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं पियर, जो हल्की हरी और पीले रंग की होती है। इसका स्वाद मीठा होता है। यह हमारे पाचन के लिए भी बहुत लाभकारी है।